So, how's it going guys? This is the guitar lesson for Suzanne, Wo Purana Pyar. Basically, इस गाने में चार chords use हैं. F major, D minor, A sharp या B flat and C major. तो यही चार chords से हम पूरा गाना play कर सकते हैं. बीच बीच में थोड़े बहुत D minor और A sharp के variations हैं, जो मैं बता दूंगा. बाकी पूरे song में यही चार chords use हैं. तो बेसिकली इस गाने में प्लकिंग और स्ट्रमिंग पैटर्न दोनों यूज होने वाले हैं. तो पहले मैं प्लकिंग बता देता हूँ कि प्लकिंग कैसे करनी है. सो बेसिकली जो आपको स्ट्रिंग्स प्ले करनी है वो है 5 4 3 2 3 4. सो 5 4 3 2 3 4 ये प्लकिंग है. द कॉर्ड दिस विल साउंड समथिंग लाइक 5 4 3 2 3 4 5 4 3 2 3 4 5 4 3 2 3 4. ठीक है, तो ये तो प्लकिंग हो गई 5 4 3 2 3 4. और जो स्ट्रमिंग पैटर्न हम प्ले करेंगे वो होगा डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन. सो ये स्ट्रमिंग पैटर्न प्ले करेंगे विद द कॉर्ड जिस विद समथिंग लाइक. ये तो स्ट्रमिंग पैटर्न और प्लकिंग की बात हो गई. अब कॉर्ड्स पे चलते हैं. सो फर्स्ट कॉर्ड इज एफ मेजर. आई सजेस्ट कि जितने बार कॉर्ड्स हैं, अगर आप बार कॉर्ड प्ले कर सकते हो तो प्ले द बार कॉर्ड. लेकिन मैं बिगिनर्स के लिए बनाता हूँ, सो इफ यू गाइस कैन नॉट प्ले द बार कॉर्ड देन दिस विल ऑल्सो वर्क. सो पहला कॉर्ड है एफ मेजर. नेक्स्ट कॉर्ड है, बस ये दोनों जो उंगलियां हैं इसको हम लिफ्ट कर लेंगे, तो ये नेक्स्ट कॉर्ड है. थर्ड कॉर्ड में इस वाली उंगली को लिफ्ट कर लेंगे, इंडेक्स फिंगर वहीं रहेगी और जो हमारी रिंग फिंगर है और जो पिंकी फिंगर है, तो रिंग फिंगर जाएगी हमारी थर्ड फ्रेट फोर्थ स्ट्रिंग पे और पिंकी फिंगर जाएगी हमारी थर्ड फ्रेट थर्ड स्ट्रिंग पे. ये है थर्ड कॉर्ड. और लास्ट कॉर्ड है सी. तो जो पहला वर्ड्स है उसमें जो कॉर्ड्स प्ले होंगे वो है एफ, देन दिस, लेट्स कॉल इट डी माइनर फॉर नाउ. थर्ड कॉर्ड विच इज मोस्टली सिमिलर टू ए शार्प ओनली, सो लेट्स कॉल इट ए शार्प एंड सी. सो ये चार कॉर्ड्स वर्स वन में यूज होंगे और यहाँ पे स्ट्रमिंग पैटर्न यूज होगा. तो यहाँ पे दिस विल साउंड समथिंग लाइक बस यूं ही याद आया वो मासूम सा. बेस्ट पार्ट अबाउट दिस, ये वाली उंगली बिल्कुल मूव नहीं होगी, चारों कॉर्ड्स में ये वाली उंगली यही रहेगी. दस दिस वॉज द वर्स वन. इसके बाद आता है प्री कोरस. प्री कोरस में द कॉर्ड्स यूज्ड आर डी माइनर द ओरिजिनल वन, एफ मेजर, देन ए शार्प एंड देन सी. इस पे लाइन आती है हमारी तुझ पे निसार याद है मुझ. अब यहाँ पे बस एक ही बारी प्ले करना है. याद है मुझ और इसके बाद सी. मुझको वो पुराना. इसके बाद स्ट्रमिंग पैटर्न में आ जाते हैं. स्ट्रमिंग पैटर्न मैंने आपको बताई दिया, डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन, ये स्ट्रमिंग पैटर्न आ जाएगा. और जब भी लिरिक्स नहीं होंगे वहां पे जो ट्रांजिशन होगा उसमें जो कॉर्ड्स प्ले होंगे वो होंगे एफ मेजर एंड ए शार्प. तो जब हमने यहाँ पे एंड किया वर्स वन और जब हम वर्स टू पे जाते हैं तो यही कनेक्टर यूज करेंगे हम. वो पुराना प्यार. इसके बाद हम वर्ड्स में आ जाते हैं और वहां पे हम वही सेम वर्ड्स प्ले करेंगे जो हमने स्टार्टिंग में प्ले करे थे, बट इस बार स्ट्रमिंग पैटर्न प्ले होगा. सो दिस विल साउंड हाँ बेपरवाह थोड़ा नादा किए तुझसे जो वादे हजार. वही कॉर्ड्स प्ले करने हैं. तो ये वर्स था, इसमें वही कॉर्ड्स प्ले करे, बस हमने स्ट्रमिंग पैटर्न प्ले किया. और अब प्री कोरस में भी हम वही कॉर्ड्स प्ले करेंगे बस स्ट्रमिंग पैटर्न के साथ. तेरी शिरकत से था मिलता करार याद है मुझको
यहाँ पे वही कनेक्टर प्ले करेंगे, वो पुराना प्यार। अब ब्रिज आता है, ब्रिज में हमें प्ले करना है डी माइनर सी, ये हम प्ले करेंगे तीन बारी, फिर ए शार्प और फिर सी। तो यहाँ पे जो पार्ट आता है वो है प्यार रह गया जो वहीं पे तू भी, मिट गया है जहन से बीते, कल को आज है छीना वक्त ने। इसके बाद ये वाली लाइंस फिर से रिपीट होती है, मतलब ये वाले कॉर्ड्स फिर से रिपीट होंगे। धुंधले पड़ रही है जो यादें मुर्झा, तेरे लगे अब वो लम्हे गुम हो, लगे है जो कल के हम आगते। यहाँ पे ऐसे एंड किया, एक बारी बस सी को स्ट्रम करके, फिर उसके बाद वापस वर्स वन आ जाता है। बस यूं ही याद आया वो पुराना, एंड दैट इज हाउ आई लाइक टू एंड इट। सो यही कॉर्ड्स है पूरे गाने में, मैंने पूरा गाना वैसे एक बार गा भी दिया है, बट इररिस्पेक्टिव इफ यू वांट टू प्रैक्टिस इवन मोर, इफ यू वांट टू प्रैक्टिस इट इन द फ्लो, और अगर कुछ डाउट्स हो तो वैसे तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, बट अब मैं पूरा गाना गाने वाला हूँ एंड द कॉर्ड्स विल बी डिस्प्लेड ऑन स्क्रीन, तो यू कैन प्ले अलोंग विद मी। तो उसके बाद काफी कुछ क्लियर हो जाएगा, लेकिन अगर उसके बाद भी कुछ डाउट्स हैं तो यू कैन आस्क देम इन द कमेंट सेक्शन। बस यूं ही याद आया वो मासूम सा, बस यूं ही याद आया वो उलझा सा इकरार, बेवकूफ ये दिल था तुझ पे निसार, याद है मुझको वो पुराना प्यार था बेपरवा थोड़ा नादा, कि ये तुझसे जो दे हजार, तेरी बातों पे दिल था कुर्बान, मुस्कुराहट बेजरार, तेरी शिरकत से था मिलता करार, याद है बीते, कल को आज है छीना वक्त ने, धुंधली पड़ रही थी जो यादें मुरझाने लगे अब वो लम्हे गुम होने लगे है जो कल के हम आगते। And that is how I end the song.
So this is it for this guitar lesson. So if you like the video, please subscribe to the channel and add a comment if possible. Because if more and more of people, if you interact with my page, then more and more people will get to know about it. And 90% of the people who watch my videos are not subscribed to the channel. If you guys can, please do subscribe to the channel. And this is it for this guitar lesson. Okay, bye.